भाई ये सोनालिका 750 टॉर्क प्लस वाला ट्रैक्टर है भाई, 2 व्हील ड्राइव के अंदर। इसके अंदर आता है भाई 55 HP कैटेगरी का इंजन, 4 सिलेंडर, बोस कंपनी का इनलाइन पंप के साथ में ये ट्रैक्टर आता है भाई। अगर हम इसके इंजन सीसी की बात करें तो भाई 3707 सीसी का आपको इसका इंजन मिल जाएगा, ठीक है। 235 न्यूटन मीटर हाई टॉर्क की बैजिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी। सिकंदर सीरीज का इंटरनेशनल, जब भाई इन्होंने भाई पहला ट्रैक्टर बनाया था ना, इस नाम से बनाया था भाई, ये देखो इंटरनेशनल, ठीक है। और भाई आज इंटरनेशनल ही हो गया ये। सिंक्रोमैक्स गेयर बॉक्स के साथ में ये ट्रैक्टर आता है। डीएलएक्स मल्टी स्पीड की बैजिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी। हैवी ड्यूटी की बैजिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी। टॉर्क प्लस की बैजिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी। 16 9 28 के टायर हैं और भाई 2200 kg की आपको इसकी लिफ्ट कैपेसिटी मिल जाएगी, ठीक है भाई। कमेंट करके जरूर बताना। धन्यवाद, राम राम।